हेलो गाइज, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज के इस वीडियो में मैंने लगभग 5-6 महीने पहले एक शॉर्ट अपलोड किया था यूट्यूब चैनल पे, जिसमें मेरे गाड़ी से जैसे सीएनजी में स्टार्ट होती थी तो नॉइज़ आता था, जैसे ही पेट्रोल पे कन्वर्ट करते थे तो नॉइज़ चला जाता था। तो वही इशू मैंने कैसे सॉल्व किया था लगभग 6 महीने पहले, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो जो भी कोई मेरा भाई आगे चल के नेक्सॉन लेने वाला है या कोई भाई मेरा ऑलरेडी ले चुका है और उनके गाड़ी में ये इशू आ रहा है, तो उनके लिए मैं इस वीडियो में उसका सोल्यूशन बताने वाला हूँ। क्योंकि जब मैं सर्विस सेंटर गया था तो उनको भी पता नहीं चल रहा था कि एक्चुअली में ये इशू कहाँ से आ रहा है, नॉइज़ कहाँ से आ रहा है। जैसे ही सीएनजी में चालू होती थी तो नॉइज़ आना शुरू होता था। मैं इस वीडियो में आपको वो वाला वीडियो लगा दूंगा, आप देख सकते हो किस तरह का नॉइज़ आ रहा था। ठीक है भाई, आपने वीडियो देख लिया होगा कि किस तरह नॉइज़ आ रहा था। तो अगर आपकी गाड़ी में भी ये इशू आ रहा है, ये नॉइज़ आ रहा है, तो आपको कैसे सॉल्व करना है, क्या सर्विस सेंटर वालों को बताना है, वही मैं आपको अभी इस वीडियो में आगे चल के बताने वाला हूँ। ठीक है, तो चलो मैं आपको बताता हूँ एक्चुअली में इशू कहाँ है। गाइस, आप ये देख सकते हो, यहाँ पे मैंने नेक्सॉन का बोनट खोल लिया है। यहाँ पे बैटरी है नेक्सॉन का, और उसके पीछे आप देख सकते हो ये लाल कलर का पार्ट है। तो वो जो नॉइज़ आ रहा है बहुत ज़ोर से जब सीएनजी में कन्वर्ट करते हो, तो ये सीएनजी का रेगुलेटर है। तो सर्विस सेंटर वालों ने मुझे ये पूरा जो पार्ट है सिल्वर कलर का, वो सब चेंज करके दिया था। उसके बाद जो है जो नॉइज़ है आना बंद हो गया था। तो बस आपको क्या करना है, सर्विस सेंटर वालों को ये पार्ट चेंज करने के लिए बोलना है। वो उनके साइट से भी चेक करेंगे, लेकिन आप उनको बता देना पहले ही कि मैंने यूट्यूब पे देखा था। आप मेरी वीडियो उनके साथ शेयर कर सकते हो। ये पार्ट चेंज होने के बाद मेरा पूरा इशू सॉल्व हो गया था, और मैं इसका जॉब स्लिप भी दिखा दूंगा और बिल का भी दिखा दूंगा कि मेरा यही पार्ट जो है एक बार चेंज हुआ है। यहाँ पे देख सकते हो जो प्रेशर रेगुलेटर जो है वो एक बार वारंटी में मैंने चेंज करके लिया था जब ये इशू आ रहा था। तो लगभग इसकी प्राइसिंग है 14,500, और ये बिल जो है मुझे फ्री में, ये पार्ट जो है मुझे फ्री में रिप्लेस करके दिया था टाटा वालों ने, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो। तो जो ये नॉइज़ का इशू है वो मुझे फ्री में सॉल्व करके दिया था। ठीक है, तो यही था इस वीडियो में। अगर आपका इशू सॉल्व हो गया होगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। चलिए वीडियो को यही ख़त्म करते हैं। जय हिंद।